अगर आपको लगता है कि चॉकबोर्ड पर नेल्स घिसने की आवाज दुनिया की सबसे इरिटेटिंग साउंड है, तो आपने आज तक दुनिया की सबसे इरिटेटिंग साउंड सुनी ही नहीं। तो न्यूकैसल के कुछ न्यूरो साइंटिस्ट ने इसी चीज को टेस्ट करने के लिए 16 पार्टिसिपेंट्स को MRI मशीन के अंदर डाला। उन्हें 74 अलग अलग साउंड सुनाए गए, ये देखने के लिए कि सुनने के बाद उनका ब्रेन किस तरीके से रिस्पॉन्ड करता है, और जितना ज्यादा वो किसी साउंड से भी इरिटेट होते, उतना ही ज्यादा उनके ब्रेन के अंदर एमिडाला में एक्टिविटी इंक्रीज होती। तो अब इसके अकॉर्डिंग मैं आपको दुनिया की टॉप 5 सबसे एनोइंग साउंड सुनाने वाला हूँ। आप सुनिए और बताइए कि क्या आप इसे टॉलरेट कर सकते हैं। 5th नंबर पर है चॉकबोर्ड पर नेल्स घसने की आवाज। नेक्स्ट नंबर 4 पर है बॉटल पर रूलर घिसने की आवाज। 3 पर है ब्लैक बोर्ड पर चॉक घिसने की आवाज। 2nd नंबर पर है ग्लास पर फोर्क घिसने की आवाज। और फाइनली नंबर 1 पर दुनिया की सबसे इरिटेटिंग साउंड है ये।